إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أيام معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر اللہ رب العزت کا بڑا احسان ہے کہ آج الحمدللہ ہم دوسرے عشرا میں داخل ہو گئے. پہلا عشرا 10 دن کا ختم ہوا, آج دوسرے عشرے کا روزہ بھی الحمدللہ مکمل ہونے کے قریب آ گیا. اور یہ رمضان المبارک 3 عشروں میں ہے نا, عشرا اولا, عشرا وسطی, عشرا اخیرہ. ایک مکمل ہوا, 1/3 مکمل ہو گیا الحمدللہ. اور میں نے سورہ بقرہ کی جو آیت پڑھی ہے 184 کا تھوڑا سا حصہ, اس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے ایام معدودات, یہ گنتی کے چند دن ہیں, گنتی کے چند دن ہیں اور یہ ایسے ہی پلک جھپکنے میں گزر جائیں گے اور گزر گئے, گزر رہے ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں الحمدللہ کہ کل رمضان شروع ہو رہا ہے, آج ہم دوسرے عشرہ میں داخل ہو گئے. اللہ رب العزت نے ہمارے لیے دین میں بڑی آسانیاں رکھی ہیں, دین میں کوئی مشکل نہیں ہے. قرآن کریم کی سورۃ الحج کی آیت نمبر 78 نمبر میں اللہ نے فرمایا ہے وما جعل علیکم فی الدین من حرج, اللہ نے دین میں تمہارے لیے کوئی حرج اور کوئی تنگی نہیں بنائی, یعنی دین تنگ نہیں ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے الدین و یسر, دین آسان ہے. اللہ فرما رہے ہیں کہ دین میں ہم نے کوئی تنگی نہیں بنائی, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ دین آسان ہے. اور آسان کس طرح ہے آپ اندازہ کریں گے کہ جو سردیوں میں موزے پہنے جاتے ہیں, اگر آپ کو پاؤں دھونے میں ٹھنڈی لگنے کا خطرہ لگ رہا ہے, موزے پہنیے, اور باوضو آپ نے موزے پہن لیے, 24 گھنٹے کے لیے موزے اتارنے کی ضرورت نہیں ہے, باقی سارا وضو کرو پاؤں کے اوپر اس طرح, دونوں پاؤں پہ انگلیاں پھیر دو, آپ کا وضو مکمل ہو گیا. کتنی آسانی ہے کہ پاؤں 24 گھنٹے اب دھونے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ ہے جب آپ اپنے گھر میں ہیں, اپنے شہر میں ہیں, اپنے علاقے میں ہیں, اپنے دفتر میں ہیں, اور اگر آپ کہیں سفر کر جاتے ہیں, گھر سے نکل گئے, سفر پہ چلے گئے, تو سفر کی حالت میں یہ 72 گھنٹے ہو جائیں گے, 3 دن اور 3 راتیں, 72 گھنٹے ہو گئے نا, 24 24 24 72. اب آپ کو باوضو موزے پہن لینے کے بعد 72 گھنٹے تک اجازت ہے کہ موزے نہ اتاریں, صرف ان پہ مسا کریں. آسانی ہے یا نہیں؟ دین کتنا آسان ہے اسی سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ حج کے معاملہ میں اللہ رب العزت نے ہمیں بڑی آسانیاں دی ہیں. ہمارے پاکستان انڈیا میں جو لوگوں میں رواج ہے نا, قدم قدم پہ کہیں گے جی دم پڑ گیا, یہ ہو گیا دم پڑ گیا, یہ ہو گیا دم پڑ گیا, قدم قدم پہ دم, جبکہ ایسا ہے نہیں. ہمارے بعض مولویوں نے دین کو بڑا تنگ کر دیا ہے, جبکہ دین تنگ نہیں ہے, دین آسان ہے. کہیں گے تکیے پہ بال نظر آ گیا, احرام باندھا ہوا ہے
तकिए पे बाल नजर आ गया, दम पड़ गया, बाल टूट गया। भाई ये तुमने थोड़ा तोड़ा है, टूट गया। अगर गुसल की जरूरत पड़ जाए, नहाना पड़े, बाल टूटेगा या नहीं? मुमकिन है कि कई बाल टूट जाए, कोई दम नहीं, कोई कुछ भी नहीं है, क्योंकि ये आपकी मर्जी से नहीं हो रहा, ये कुदरती हो रहा। और इसी तरह आपको जो 10 जुलहज को कुछ काम करने होते हैं ना, उनमें चार काम होते हैं, चारों की एक तरतीब है। सबसे पहला काम ये होता है कि आप हज तो आपने अक्सर ने किया हुआ होगा ना अल्हम्दुलिल्लाह, जिन्होंने नहीं किया अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको भी इस साल और अगले साल में हज करने की तौफीक अता फरमाए। आपने 10 तारीख को, 10 जुलहज को जब मिना, अरफात, मुजदलफा से होकर वापस मिना आते हैं, तो चार काम करने होते हैं। पहला ये कि आप जमरा उकबा, जिसको बड़ा शैतान कहते हैं, उस पे 7 कंकरियां मारनी है। दूसरा काम, आपने अपना जानवर जिबा करना है, कुर्बानी वाला। तीसरा काम, अपने बाल निकालने हैं, गंजा कराएं या छोटे कराएं, दोनों की इजाजत है। अगर कोई गंजा करवाता है तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके लिए 3 मर्तबा रहमत की दुआ की, अल्लाहुम्मरहम अल-मुहल्लिकीन, है अल्लाह गंजा करवाने वालों पर रहम फरमा। सहाबी ने कहा वल मुकस्सरीन या रसूल अल्लाह, है अल्लाह के रसूल जो बाल छोटे करवाते हैं। आपने फरमाया अल्लाहुम्मरहम अल-मुहल्लिकीन, फिर फरमाया अल्लाहुम्मरहम अल-मुहल्लिकीन, सहाबी साथ साथ कह रहे हैं वल मुकस्सरीन या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह और जो छोटे कराने वाले हैं। चौथी मरतबा फरमाया वल मुकस्सरीन, अल्लाहुम्मरहम अल-मुहल्लिकीन वल मुकस्सरीन। तो ये दोनों जायज हैं। हमारे यहाँ लोग उमरा करने के लिए जाते हैं, गंजा कराते हुए डरते हैं, जबकि आप देखें अल्लाह के नबी ने 3 मरतबा रहमत ज्यादा दुआ मांगी गंजा करवाने वाले पर, और 1 मरतबा आखिर में, चौथी मरतबा छोटे करवाना जायज है। उमरा हो जाएगा, हज हो जाएगा, लेकिन तरतीब के हिसाब से जमरा कुबरा पहले, बड़े शैतान पर कंकरी, नंबर 2 कुर्बानी, नंबर 3 बाल निकालना या छोटे कराना, नंबर 4 तवाफ इफादा और सही। 4 काम हो गए ना। ये है तरतीब मसनून, सुन्नत ये है। लेकिन अगर किसी ने गलती से आगे को पीछे कर दिया, चारों कामों में से कोई आगे कर दिया, कोई पीछे कर दिया, अल्लाह ने हमारे लिए बड़ी आसानी फरमाई है। सहाबी आया या रसूलल्लाह रमैतु बाद अन अमसैतु, या रसूलल्लाह मैंने रमी की है रात को जाके, पहले बाल कटा लिए हैं, कुर्बानी कर ली, रमी जाके रात को की है। फरमाया ला हरज। दूसरा आया या रसूलल्लाह मैंने तवाफ पहले कर लिया है, बाकी काम बाद। फरमाया ला हरज। ला हरज तो अरबी उर्दू बराबर है ना, कि कोई हर्ज नहीं, कोई बात नहीं, तुमने आगे पीछे तरतीब को बदल दिया, कोई बात नहीं। कितनी आसानी है हज के मौके पर, सफर के मौके पर, और नमाज के लिए हमें यहां होते हुए, अपने घर में होते हुए नमाज जो पढ़नी पड़ती है, आप सिर्फ जोहर की नमाज को ले लीजिए। कितनी रखते होती हैं जोहर की बताइए ना, जोहर की कितनी रखते हैं, आपसे पूछ रहा हूं। जोहर की 12 आमतौर पर मशहूर है ना, लेकिन असल में जोहर की 10 रखते हैं या 8 रखते हैं। 4 सुनते हैं पहले, फिर 4 फर्ज और 2 सुनते, ये 10 मारूफ है। और एक हदीस जो बिल्कुल सही सनद से साबित है, उसमें है 2 सुनते पहले, फिर 4 फर्ज और फिर 2 सुनते, 8 हो गई ना। अपने घर में होते हुए आप 8 रखते पढ़ते हैं, या 10 पढ़ते हैं, या 12 पढ़ते हैं, लेकिन जब आप सफर में होते हैं तो कितनी रखते रह गई, सिर्फ 2। आपने सफर में जोहर की सिर्फ 2 रखते पढ़नी है, असर की सिर्फ 2 रखते पढ़नी है, फजर तो होते 2 फर्ज हैं, सुनते भी पढ़नी है, और मगरब के होते 3 फर्ज हैं, उनका 1.5 तो नहीं हो सकता ना, आधी आधी करनी है, 1.5 नहीं होता। और इशा के भी 2 फर्ज, अब वितर पढ़ लें तो अच्छा है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वितर सफर में भी और हजर में भी हर जगह पढ़ा करते थे।
गोया के अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे लिए नमाज जैसे अमल को भी आसान कर दिया कि दो दो रकते पढ़ते जाओ चलते जाओ। सफर के दौरान आपके लिए एक आसानी और अल्लाह ने कर दी कि आप जोहर और असर इकट्ठी पढ़ लें, मगरब और ईशा इकट्ठी कर लें। जमा का तरीका तो आपके लिए में है ना, नमाज दो रकते कर दी, ये है कसर, दोगाना या कसर, और नमाज को दो नमाजों को जमा कर दिया, ये है जमा बैन सलातैन। जोहर असर इकट्ठी पढ़ लें, चाहे जोहर के वक्त पढ़ लें चाहे असर में जाके पढ़ लें, और मगरब ईशा इकट्ठी पढ़ लें, चाहे मगरब के वक्त में पढ़ लें चाहे ईशा के वक्त में जाके पढ़ लें। अगर पहले करें जोहर की नमाज के साथ असर पढ़ें तो यह है जमा तकदीम, यानी पहले ले आया, और अगर जोहर को पीछे ले जाएं असर के साथ तो यह है जमा ताखीर। इसी तरह मगरब और ईशा का मामला है, मगरब के वक्त ईशा पढ़ लें जमा तकदीम, ईशा के वक्त जाके मगरब पढ़ें तो जमा ताखीर। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे लिए कदम कदम पर आसानियां रखी हैं, और इस रोजे के मामले में जो हमारा असल मौजू है, जो ये मौसम चल रहा है रमजान और मुबारक का, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रोजे के मामले में भी हमारे लिए कितनी आसानी की है। जो मैंने आयत पढ़ी है अय्याम मादूदात, ये गिनती के दिन हैं, आए गुजर गए गुजर जाएंगे, घबराने वाली कोई बात नहीं है कि रोजे, शुरू शुरू में ये बात हुई ना कि रमजान उल मुबारक का इस्तकबाल पूरे दिल से पूरी खुशी से करना चाहिए, ये नहीं कि दिल में तकलीफ हो रोजा रखना पड़ेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत है, साल के बाद एक मरतबा ये महीना आता है, पूरे दिल से आप रोजा रखते हैं, और अगर किसी वजह से इस इंतहाई मुबारक महीना में आप रोजा नहीं रख सके, इंसान है, कभी हर्ज मर्ज हो जाती है, बीमारी हो गई, सफर का मसला पेश आ गया, इसके अलावा भी कुछ सूरतें हैं, वो सूरतें जिन सूरतों में आपको इजाजत है कि रमजान में रोजा ना रखें, जब रमजान गुजर जाएगा तो फिर पूरे साल के दौरान जब चाहें वो गिनती के दिन पूरे कर लें। फमन काना मिनकुम मरीज़न औ अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, जो आदमी मरीज है या मुसाफिर है, यानी बीमार है, बीमार आदमी को दवा खानी है, बीमार आदमी को बार बार पानी पीना है, बीमार आदमी रोजा पूरा नहीं कर सकता, उसे ये मजबूर नहीं किया गया कि नहीं तुम्हें हर हाल में रोजा रखना ही रखना, फर्ज रोजा है, मुबारक महीना है, इसके बावजूद फरमाया कोई बात नहीं रोजा छोड़ दो, बीमार हो रोजा छोड़ दो, रमजान गुजर जाएगा बाद में रोजा रख लेना, एक दिन छूट जाए, दो दिन छूट जाए, दस दिन छूट जाए, जितने रोजे भी छूट जाएंगे, फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, वो गिनती बाद में पूरी कर लेना, दस दिन छूटे 10 दिन बाद में रख लेना, 5 दिन छूटे 5 दिन बाद में रख लेना, बीमारी की हालत में रोजा छोड़ दो। इसी तरह मन काना मिनकुम मरीज़न औ अला सफरिन, या कोई सफर में है। अब पहले वुजू के बारे में, ये जो तयम्मम है वो तो है ना, जब वो पानी ना हो, पानी है इस्तेमाल कर सकते हैं, सर्दी है मौजे पहने हुए हैं, आसानी हो गई ना, मौजों पे मसा कर लो बस। 24 घंटे घर में, 3 दिन 3 रातें सफर में, और अगर रमजान का महीना है आपको सफर करना है, रोजा नहीं रखना चाहते ना रखो, अगर कोई रोजा रख ले तो जाए। यानी हम देखते हैं कि बिल्कुल अच्छा मौसम है, गाड़ी में एयर कंडीशन है, बस में एयर कंडीशन है, जहाज में जाएंगे एयर कंडीशन है, तो हम रोजा क्यों छोड़े, रख ले कोई हर्ज नहीं, जायज है, रोजा पूरा हो गया है। और अगर कोई आदमी समझता है कि ये सफर है, सफर के दौरान कुछ भी हो सकता है, वो रोजा छोड़ दे, और ऐसा बार दफा मुमकिन है कि आदमी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि सफर में क्या हो सकता है, मेरी गाड़ी नई है, मैं जहाज में हूंगा, मैं ट्रेन में हूंगा, मैं बस में हूंगा। कभी कभी ऐसा होता है कि सफर के दौरान अचानक मुश्किल पेश आ जाती है। मिसाल के तौर पर आपकी गाड़ी नई है, आप गाड़ी पे मक्का की तरफ रवाना हुए, अल्लाह ने करे रास्ते में एयर कंडीशन खराब हो गया, इंजन खराब हो गया, इंजन वहां खराब हुआ जहां करीब में कोई महत्ता भी नहीं है, कोई स्टेशन नहीं है,
अब आपको गाड़ी बनवानी है, गाड़ी तो रुक गई, दोपहर का वक्त हो, गर्मी का मौसम हो, अब आपका एयर कंडीशन गाड़ी का क्या करेगा, मुश्किल आ गई ना। जाना है, टायर लाओ, पंचर लाओ, मैकेनिक लाओ, ये करो, अगर दोपहर का वक्त है वो रोजा पूरा नहीं कर पाएगा, उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। बागम बाग, बागम बाग, कर ले तो ठीक है, अगर ना करना चाहे, जब ज्यादा तकलीफ महसूस करे, प्यास आए, रोजा तोड़ दे, कोई हर्ज नहीं है। ये है फमन क्या नाम इनको मरीजन अवला सफरन, सफर में मुसीबत आ गई तोड़ दो, रखा हुआ है पूरा कर सकते हो कर लो, कोई हर्ज नहीं। लेकिन हमारे लिए आसानी दे दी ना अल्लाह ताला ने कि तुम्हें मजबूर नहीं किया जाएगा कि सफर में जरूर ही रोजा रखो, बीमारी में जरूर ही रोजा रखो, तुम्हें गुंजाइश दी गई, चाहो रख लो चाहे छोड़ दो। और फिर कुछ लोग और भी हैं जिनको ये इजाजत दी गई। तीसरी, पहला मरीज, दूसरा मुसाफिर, तीसरी वो औरत जिसको मेंसेस हो जाए, हैज के दिन जो महाना औरतों का आता है ना, 5 दिन 7 दिन उनको खून जारी रहता है, उन दिनों में रोजा नहीं है, रोजा होगा ही नहीं, उन दिनों में तंदुरुस्त औरत है, रोजा होगा ही नहीं, उसे छोड़ना होगा। तो जितने रोजे छूटेंगे, 5 हैं, किसी के 6 होते हैं, किसी औरत के साथ जितने जितने किसी के हैज के दिन है उतने रोजे बाद में रख लेगी, रमजान में उसको रोजा नहीं रखना। और चौथी शख्सियत या चौथा वो है कि ख्वातीन को बच्चे की विलादत डिलीवरी के बाद खून जारी होता है, जिसको कहते हैं निफास, महाना खून जारी होता है, हैज या मेंसेस या पीरियड कोई भी नाम ले लें, और बच्चे की डिलीवरी के बाद जो खून जारी होता है उसको कहा जाता है निफास, यानी बच्चे की पैदाइश के बाद ये 10 दिन 15 दिन 20 दिन 30 दिन 40 दिन वो खून जारी रहता है। इन दिनों में जब खून जारी है रोजा नहीं रख सकती औरत, वो रोजा छोड़ दे, उसे कोई गुनाह नहीं है। और जब रमजान गुजर जाए, अगले 11 महीनों में जितने रोजे छूटे हैं उतने रोजे वो दोबारा रखे। अल्लाह की तरफ से आसानी है या नहीं? आसानी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे लिए दीन बड़ा आसान बनाया है। यहां एक बात मैं और जिक्र कर दूं आप लोगों के लिए, भाइयों में, बहनों में, माओं में, बेटियों में, ये चूंकि बच्चे की विलादत का सिलसिला तो हम देखते रहते हैं ना, हमारे पाकिस्तान इंडिया में, शायद बांग्लादेश में भी होगा, ये मशहूर है कि बच्चा पैदा हो तो 40 दिन तक औरत नमाज नहीं पढ़ सकती, रोजा नहीं रख सकती, 40 दिन तक उसका निफास। ये बात इस अंदाज से बिल्कुल गलत है कि 40 दिन पूरे करने हैं, ऐसा नहीं, 40 दिन निफास की आखिरी हद है। क्यों? एक औरत को 10 दिन खून जारी रहता है, खून बंद हो जाता है, यहाँ जो हस्पताल में डिलीवरियां होती हैं उसमें खून बहुत देर नहीं चलता, जब वो करते हैं इंतजाम और दवाइयां ऐसी कि 10-5 दिन में औरत पाक हो जाती है, 5-10 दिन 15 दिन में खून बंद हो जाए, औरत पाक है, गुसल करे, नमाज पढ़े, रोजा रखे, वो बिल्कुल क्लियर हो गई, उसे 40 दिन पूरे नहीं करने, 20 दिन के बाद, 25 दिन के बाद, अब 40 दिन भी हो गए और खून बंद नहीं हो रहा, अब वो 40 दिन वाली बात आती है कि निफास की आखिरी हद 40 दिन है। मेरी बात समझ रहे हैं? नहीं, निफास की आखिरी हद 40 दिन है, अगर 40 दिन के बाद भी खून जारी रहे तो ये औरत गुसल करे, नमाज भी पढ़ेगी, रोजा भी रखेगी, मस्जिद में भी जा सकती है, एतकाफ भी बैठ सकती है, क्योंकि 40 दिन के बाद अब ये निफास नहीं रहा, अब ये इस्तिहाजा हो गया है। एक औरत को जो खून आता है ना उसमें एक नाम है इस्तिहाजा, वो सारा साल औरत को कोई कतरा कतरा ड्रॉप या जिसको धब्बा लगाना कहते हैं ना, स्पॉट, वो सारा साल लगता ही रहता है, उसे कहते हैं इस्तिहाजा। इस्तिहाजा में औरत रोजा भी रखेगी, इस्तिहाजा में औरत नमाज भी पढ़ेगी, इस्तिहाजा में औरतों के बच्चे भी होते हैं, और इस्तिहाजा में वो मियां बीवी आपस में एक दूसरे के लिए हलाल। 40 दिन आखिरी हद है, ये नहीं कि पक्का करना है कि 40 दिन नमाज रोजा नहीं होगा,
अगर किसी का 40 दिन फोन बंद नहीं होता तो वो मुसलसल जारी रखे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे लिए कितनी आसानियां फरमाई हैं कि ये सारे चारों पांचों लोग जो हैं रोजाना रखे। अब एक छठी शख्सियत आती है, मरीज, मुसाफर, हैज वाली औरत, निफास वाली औरत, और पांचवें कौन लोग हैं? वो औरत जो बच्चे को जन्म दे चुकी है और अभी उसको रोजा रखने की ताकत नहीं है। बच्चे को जन्म दे दिया और बार दफा औरतें जो हैं वो कमजोर हो जाती हैं, खून भी बंद हो चुका है लेकिन वो रोजा नहीं रख सकती, उसको भी इजाजत है कि वो रोजा ना रखे, वो मरीज के खाते में आ जाएगी। अब यहां वो जितने रोजे छोड़ेगी उतने रोजे बाद में रखे। और जो हमारे यहाँ एक सिलसिला, इस औरत के लिए जो बच्चे को दूध पिलाने वाली है वो रोजा ना रखे, वो कहते हैं जी सिर्फ फिदिया दे दे और बस उसको रोजा रखने की कोई जरूरत नहीं है, ये बात सही नहीं। बाज लोगों ने कहा है, उलमा ने भी कहा है, लेकिन मुसाफिर को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मरीज के साथ जिक्र किया ना, मरीज भी बाद में रोजा रखेगा, मुसाफिर भी बाद में रोजा रखेगा, ये औरत बच्चे को दूध पिलाने की वजह से रोजा नहीं रखती, ये बाद में रोजा रखेगी। और इसी तरह एक छठी शख्सियत जिसको रोजा छोड़ने की इजाजत है बाद में रख ले, वो है प्रेग्नेंट औरत, जो हामला है। हामला औरतें बाद हालात में आखिरी महीनों में आके कुछ कमजोर हो जाती हैं, उनमें इतनी हिम्मत नहीं रहती कि वो पूरा दिन रोजा रख सके, वो खासतौर पर गर्मियों के दिन हो। ये तो मौसम बड़ा अच्छा चल रहा है, ठंडा मौसम है, लेकिन गर्मियों के दिन हो, अगर किसी हामला औरत को, प्रेग्नेंट औरत को रोजा रखने की ताकत नहीं है, रोजा छोड़ दे। बच्चा पैदा होगा, मौसम ठंडा आ जाएगा, उस मौसम में जाके वो रोजे रखे। लेकिन यहां एक बात जहन में रखें आप कि दूध पिलाने वाली और प्रेग्नेंट औरत, इन दोनों के लिए जरूरी नहीं है कि रोजा छोड़े। अगर किसी में ताकत नहीं कि रोजा रखे तो वो रोजा छोड़ दे, वरना आप सब भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, हमारी माएं, बहनें, बेटियां, बहुएं रमजान के महीने में बच्चों को दूध भी पिला रही होती हैं, रोजा भी रखा हुआ होता है, ऐसा है या नहीं? प्रेग्नेंट भी होती हैं, रोजा भी रखा हुआ होता है। अब मसला यह है कि हमारे यहाँ जब हम अपने आप को बहुत नाजुक कर लेंगे ना, अपने आप को कि कोई किसी किस्म की भी तकलीफ ना आए, तो फिर जाहिर है कि ये तो रोजा है, लाजमी बात है कि थोड़ा बहुत तो महसूस होगा, अजर भी तो लेना है, सवाब भी तो लेना है ना। अगर बिल्कुल ही महसूस नहीं होगा तो फिर ये हमारा काम क्या हुआ? अब जितना आदमी अपने आप को नाजुक कर लेगा, खासतौर पर आजकल खवातीन बहुत नाजुक होती जा रही हैं, मुझे क्योंकि टेलीफोन आते रहते हैं, सवाल जवाब आते रहते हैं, खवातीन का इतनी नजाकत इख्तियार करना सही नहीं है। अगर वाकई वो रोजा नहीं रख सकती, ना रखे, उन्हें इजाजत, लेकिन अगर वो रोजा रख सकती हैं तो वो रोजा रखें, उनका रोजा सही होगा, प्रेग्नेंट औरत भी और दूध पिलाने वाली औरत भी। बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें ये माह मुबारक दिया और इसमें भी हमारे लिए बहुत सारी आसानियां कर दी। ये दरमियान में आपके लिए शायद कुछ आ गया है खाने के लिए, बहरहाल आप तवज्जो रखें कि रमजान और मुबारक के ये जो दिन गुजर रहे हैं ये इंतहाई मुबारक दिन है। एक अशरा गुजर गया, दूसरा शुरू हो गया, तीसरा आ जाएगा। इन तीन अशरों के बारे में एक हदीस हमारे पाकिस्तान इंडिया में बड़ी मशहूर है, लेकिन वो हदीस सही नहीं है। वो हदीस हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह अन्हु से सहाबी हैं, वो बयान करते हैं, उनकी तरफ मंसूब है कि वो बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातबाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी आखिर शाबान फकाल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाबान मुकम्मल होने के करीब आखिरी दिनों में, शाबान जो रमजान से पहला महीना है, उसके आखिर में हमें खुतबा दिया, फकाला قد عزلكم شهر عظيم مبارك, तुम्हारे पास एक बहुत ही अजीम और बहुत ही बरकतों वाला महीना आ गया।
इस हदीस को अहले इल्म ने कहा कि ये हदीस सही नहीं है, ये महीना मुबारक है इसमें कोई शक नहीं, ये महीना बहुत अजीम है इसमें कोई शक नहीं, लेकिन एक चीज जो साबित नहीं है दूसरी तरफ साबित है, कुरान करीम में साबित है कि ये मुबारक महीना है, बेशुमार हदीस बुखारी और मुस्लिम की उनमें साबित है कि ये मुबारक महीना है, अगर उस हदीस को ना लेंगे तो कोई बात नहीं, लेकिन उसको बयान करना उसको कहना कि ये ठीक है ये मामला सही नहीं है। उस हदीस में रमजान और मुबारक के तीन हिस्से बयान किए गए हैं, उसमें कहा गया कि अव्वलहु रहमा, रमजान और मुबारक के तीन अशरे हैं, पहला अशरा रहमत का, वह औसतहु मगफरा, और दरमियानी अशरा मगफरत का बख्शिश का, वह आखिरहु इत्कु मिनन्नार, और उसका तीसरा हिस्सा जो है वो जहन्नम से आजादी का हिस्सा है। ये तीनों बातें जो है ये सही है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस महीने में बरकतें नाजिल करता है, रहमतें नाजिल करता है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत इस महीने में अपने बंदों को बख्शता है, इस महीने में अल्लाह रब्बुल इज्जत बंदों को जहन्नम की आग से आजाद करता है, कोई शक वाली बात नहीं, लेकिन हदीस ज़ईफ है। और सही हदीस में ये बात मौजूद है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जब रमजान शुरू होता है तो उसके साथ ही जन्नत के दरवाजे खोल देते हैं। एक दिन पहले मैंने बात जिक्र की ना, रमजान के शुरू होते ही जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, और जितने शैतान हैं खास तौर पर बड़े बड़े शैतान उनको अल्लाह रब्बुल इज्जत कैद कर देता है, जंजीरें डाल देता है। ये हदीस सही है, और इसी में है कि इस महीने में अल्लाह रब्बुल इज्जत हर रात में अपने बंदों को जहन्नम से आजाद करता है, हर रात, वदा का फी कुल लैला। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस में ये अल्फाज मौजूद हैं, वदा का फी कुल लैला, और ये काम हर रात होता है कि अल्लाह बंदों को जहन्नम से निकाल रहा है, जहन्नम से आजाद कर रहा है। तो ये कोई इन पहले 10 और दूसरे 10 और तीसरे 10 की तकसीम वाली बात सही नहीं, अल्लाह सारा महीना हर रोज और हर रात रहमतें नाजल करता है, हर रोज हर रात अल्लाह रब्बुल इज्जत बंदों को बख्शता है, और हर रोज हर रात अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदों को जहन्नम से निकालता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये अजीम महीना जो हमें दिया है इसकी रहमतों का आप अंदाजा नहीं कर सकते। इस महीने में बंदे जो हैं, मालदार आदमी को ये एहसास होता है कि गरीब आदमी का क्या हाल होता होगा जब उसे भूख लगती है, यानी रोजा खोलने के करीब आके मालदार को पता चल जाता है ना कि मैंने रोजा रखा हुआ है। हमारे जैसे आप जैसे हम जो बड़े मालदार नहीं हैं, हमें तो परवाह नहीं, हमें मालूम है रोजा है, और जो दिन में 10 मरतबा खाने का आदि हो थोड़ी थोड़ी देर के बाद खा रहा है खा रहा है, उसे रमजान में पता चल जाता है कि रोजा है, और जब उसे भूख लगती है तो फिर उसे एहसास होता है कि गरीब आदमी बेचारे का क्या हाल होता होगा जिसे पेट भर के खाना मिलता ही नहीं, कभी रात को भूखा सोता है कभी दिन को भूखा रहता है। इसीलिए इसे कहा गया शहरुल मवासात, ये गरीबों के साथ हमदर्दी का महीना है, रहमत का महीना है, हमदर्दी का महीना है। इस महीने की जो तरबियत, इसके जो तरबियती पहलू हैं उनमें से एक पहलू ये है कि बंदे के दिल में गरीबों के बारे में एहसास पैदा होता है, ताकि वो फुकरा के लिए मसाकीन के लिए ना सिर्फ रमजान में बल्कि बाकी अयाम में भी सदका खैरात करता रहे। दर्स में ये बात तफसील से हुई ना कि अगर आप 1 रियाल खर्च करेंगे तो 70 और 700 और इससे भी ज्यादा का सवाब मिलेगा। तो ये रमजान में नहीं, ये आम हालात में जब भी आप थोड़ा सा खर्च करेंगे अल्लाह की राह में, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको उसका बहुत ही ज्यादा सवाब देगा। अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि वो हमें रमजानुल मुबारक के रोजे पूरे अदब के साथ एहतराम के साथ रखने की तौफीक अता फरमाए। आप भी सारे दुआ कीजिए, ये लोग भी अपना काम कर रहे हैं, आप दुआएं कीजिए, अल्लाह ताला दुआओं को कबूल करता है। बारकल्लाहु फीक, वमा अलैना इल्लल बलाग।